तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी ट्रिक दोस्तों कि अगर आप इंस्टाग्राम से कोई रील्स वीडियो को अगर आप डाउनलोड कर रहे हैं तो उसमें सॉन्ग के साथ वो डाउनलोड नहीं हो पा रही है। अगर आपकी ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। अगर आपके रील्स वीडियो में जब आप गैलरी में डाउनलोड कर रहे हो उसमें सॉन्ग के साथ वो नहीं आ रही तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, आप रील्स वीडियो को गैलरी में कैसे डाउनलोड करेंगे म्यूजिक के साथ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप म्यूजिक के साथ गैलरी में रील्स वीडियो को डाउनलोड कैसे करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले आपको जो है इंस्टाग्राम ऐप को सिंपली ओपन कर लेना है। जैसे आप इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेते हैं, ओपन करने के बाद आप यहाँ पर रील्स वाले आइकन पर जाते हैं और यहाँ से आप कोई भी वीडियो को जो है डाउनलोड करते हैं। जैसे कि मैं इस रील्स वीडियो को डाउनलोड करना चाहता हूँ तो आपको रील्स वीडियो को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से आपको और यहाँ पर आपको ऐड रील टू योर स्टोरी, इस पर आपको क्लिक करना है। आपको रील को स्टोरी में नहीं लगाना है, आपको बिना रील को स्टोरी में लगाए आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऐड रील टू योर स्टोरी पर क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ से क्या करते हैं गाइज कि आप यहाँ से जैसे इस पर क्लिक करते हैं और इसको सेव करते हैं। ये प्रोसेसिंग हो रही है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी जो है ये रील्स वीडियो जो है बिना म्यूजिक के जो है गैलरी में डाउनलोड होगी, विदाउट म्यूजिक के गैलरी में डाउनलोड हो रही है। मैं आपको दिखाने वाला हूँ फिर आप क्या गलती करते हैं जिसकी वजह से जो है म्यूजिक के साथ डाउनलोड नहीं हो पाती है। तो आपको मैं गैलरी को ओपन करके दिखाता हूँ। तो मैं इस रील्स वीडियो को आपको दिखाता हूँ ऑन करके। तो आपने देखा है अभी रील्स वीडियो को जो है गैलरी में डाउनलोड हो चुकी है, लेकिन सॉन्ग से विदाउट म्यूजिक के साथ ये डाउनलोड हुई है। अब आप इसी रील्स वीडियो को जो है गैलरी में डाउनलोड कैसे करेंगे सॉन्ग के साथ, तो मैं यहाँ से इसको बैक करता हूँ, वापस वहीं चले जाते हैं। अब आप क्या गलती करते हैं गाइज कि यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है, ऊपर जो आपको एरो दिखाई जा रहे हैं 3 डॉट, इसके साइड में आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाए जा रहे हैं स्टिकर का ए और तो यहाँ पर आपको एक आइकन दिखाया जा रहा है साउंड का, तो ये आपके ऑफ रहता है गाइज। तो इसकी प्रॉब्लम से आपका सॉन्ग के साथ डाउनलोड नहीं कर पाते। तो आपको इसको जो है ध्यान देना है कि आपको इसको ऑन रखना है। अगर ये आपके ऑफ रहता है तो इसको आपको ऑन रखना है। यहाँ पर दिखाया जाता है वीडियो साउंड ऑन, पहले ये ऑफ था, वीडियो साउंड ऑफ, ये ऑन हो चुका है। अब जैसे ये ऑन हो चुका है, होने के बाद अब वापस आपको 3 डॉट पर क्लिक करते हैं, सेव पर क्लिक करते हैं, ये प्रोसेसिंग में चलती है। होने के बाद वापस मैं आपको दिखाऊंगा कि ये रील्स वीडियो जो गैलरी में सॉन्ग के साथ आ गई है। तो आप क्या गलती करते हैं वो मैंने आपको बता दिया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ बिल्कुल लाइव ट्रिक के साथ। गैलरी में जाता हूँ वापस, ये बिना सॉन्ग की थी और ये म्यूजिक के साथ। तो अब मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। तो अभी आपने जो है सॉन्ग के साथ इसको देखा है कि सॉन्ग के साथ गैलरी में जो है डाउनलोड हुई है। तो ऐसे करके आप जो है किसी भी रील्स वीडियो को गैलरी में सॉन्ग के साथ डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी ऐप के। किसी भी रील्स वीडियो को आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो।